लगता है मैंने कुछ गड़बड़ कर दी। हाँ, मुझे फिर से हिचकी आ रही है। लेकिन चिंता मत करो, मेरे पास कुछ उपाय हैं। हिचकी तब आती है जब आपका डायाफ्राम अचानक से सिकुड़ता है। मजेदार बात, पेट में पल रहे बच्चों को भी हिचकी आ सकती है। इसे रोकने के लिए कुछ सेकंड के लिए अपनी सांस रोक कर रखें या एक गिलास पानी जल्दी से पी लें। एक और तरीका, एक चम्मच चीनी निगल लें। ये तरीके आपके डायाफ्राम को ठीक करने और हिचकी को तुरंत रोकने में मदद कर सकते हैं। अगली बार जब आपको हिचकी आए तो इन्हें आजमा कर देखें।